क्या आप जानते हैं डेयरी फार्मिंग में दूध निकलता है उसको तो बेच दिया जाता है, लेकिन इनमें जो गाय गोबर करती है उसका आखिर क्या करते हैं। दोस्तों कई लोग सोचते होंगे कि गोबर की साफ सफाई में लाखों रुपए खर्च होते हैं और इसको फेंकना पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आजकल किसान गोबर बेचकर दूध से भी ज्यादा कमाई कर रहे हैं। आखिर कैसे? तो दोस्तों ये गोबर खाद के रूप में खेतों में डालने के लिए इस्तेमाल होता है। साथ ही इससे गोबर गैस बनाई जाती है जिससे बिजली का उत्पादन होता है। दूसरा, आजकल गाय के गोबर को बाहर के देशों में बेचा जा रहा है। अरब के देश इसका इस्तेमाल रेगिस्तान में खेती करने के लिए कर रहे हैं, इसीलिए वो करोड़ों रुपए देकर भारत से गोबर खरीद रहे हैं। अब तो चीन और अमेरिका भी गोबर के लिए भारत देश पर निर्भर है और ये इसे खरीद कर बायोगैस और बिजली बनाते हैं।